एक बंदर और कुत्ता पक्के दोस्त थे। रोज सुबह बाइक निकालते, बंदर पीछे बैठता और कुत्ता ड्राइवर बनता। सारा गांव हैरान। कुत्ते को बाइक चलानी किसने सिखाई? बंदर बोला, बस जब से यह इंसानों को देख रहा है, खुद को हीरो समझने लगा है। एक दिन बंदर ने हेलमेट पहना, कुत्ता बिना हेलमेट के निकला। पुलिस ने रोका तो बंदर बोला, जनाब, मैं सिर्फ सवारी हूं, ड्राइवर ये है। पुलिस हौस के बोला, चालान कुत्ते का और तारीफ बंदर किया। योद्धा